सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे और बहुत ही मजे में होंगे। आज की जो हमारी रिएक्शन वीडियो है वो है माई पेरेंट्स आर नॉट मुस्लिम बाय हमजा ज़ोरतज़ीज। और इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और उसमें देखते हैं कि उन्होंने, आई थिंक जो हमजा हैं और वो कन्वर्ट हुए होंगे बाद में, इसलिए उन्होंने मैंशन किया है कि माई पेरेंट्स आर नॉट मुस्लिम और उनके पेरेंट्स किसी और रिलीजन को बिलोंग करते होंगे। इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि मतलब इस वीडियो में वो क्या कहना चाहते हैं। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। But if my dad dies like this, where is he gonna go? You could pray for your parents. I can't pray for my dad when he dies. This is the reality, brothers and sisters. Don't underestimate the blessing you have, which is Islam. My parents are not Muslim. My wife is in the audience and she... She knows how much I love my parents. And my parents love me. Every day, my dad says to me, he loves me. Many of us don't even have this as Muslims. But if my dad dies like this, where is he gonna go? You could pray for your parents. I can't pray for my dad when he dies. This is the reality, brothers and sisters. This is the reality. Don't underestimate the blessing Allah subhanahu wa ta'ala has given you. In our Aqidah books, Imam Tahawi, what does he say in Aqidah Tahawiyyah? He says, we believe, Ahlus Sunnah wa Jama'ah believe, that those believers, even with sins, and they never repented, Allah would forgive them eventually after Jahannam. That's how merciful Allah subhanahu wa ta'ala is. Don't underestimate the blessing Allah has given you. Don't make it too late. My granddad passed away a year ago in September. My granddad was everything to me. He's the only guy in my family that when he said something, he would do it even if he meant to cut off his leg. He was a man of his word. I love my granddad. Ask my family. I love my granddad. I loved my granddad. I never gave him any doubt, brothers and sisters. Shamefully. And then when I heard he was sick, what did I do? I went to go to Greece to go on the plane to give him some dawah. Maybe there's a chance. He loves God. He was a man. He loved God. But he passed away on the Friday. I couldn't even attend his janazah because we can't. Don't make it too late, brothers and sisters. Don't make it too late. And empower yourself. You know you can do this. Whoever you are, on whatever level you consider yourself to be. Because Muslims are people of Tawheed. We are people of La ilaha illallah. And what does this really mean in real terms, brothers and sisters? It means La hawla wa la quwwata illa billah. There is no true power apart from the power of Allah subhanahu wa ta'ala. He's actually very upset. He converted, but इनके जो parents थे वो किसी और ही religion को follow करते थे. He is very upset to think about his parents कि अभी जैसे उनके father expire हुए होंगे. तो at the time of death, I think इनके religion में कुछ ऐसा होगा कि कुछ blessings नहीं दे सकते या उस time पे कुछ उनके लिए दुआ नहीं पढ़ सकते. जैसे कि हम सबको पता है कि जो इस्लाम रिलीजन है उसमें क्या होता है कि जब जनाजी के टाइम पे जो लास्ट नमाज पढ़ी जाती है उस टाइम पे उनके लिए दुआ भी मांगी जाती है कि वो मतलब उन्हें जन्नत ही मिले और वो शांति से रहें. तो ही इज़ वेरी अपसेट कि मतलब इन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया बट इनके जो पेरेंट्स थे उन्होंने नहीं किया. मीन्स उनकी मतलब डेथ बस ऐसे ही हो गई और लास्ट टाइम पे उनके लिए कुछ दुआ भी नहीं पढ़ी गई या कुछ भी था, मतलब
और भी कुछ चीज़ें होंगी जो उन्हें डिस्टर्ब कर रही थी, सोच सोच कर उस बारे में कि उनके जो पेरेंट्स थे वो ऐसे ही इस दुनिया से चले गए। और मतलब आई थिंक उनकी बातों से मुझे ये लगता था कि ये चाहते थे कि उनके पेरेंट्स भी इस्लाम कबूल कर लेते, उनके जो दादा हैं वो चाहते थे कि उनके दादा भी कर लेते, बिकॉज़ उनके दादा से भी वो बहुत ज़्यादा अटैच्ड हैं। लेकिन उनका भी इंतकाल 1 साल पहले हो गया है, तो ही इज़ वेरी अपसेट टू थिंक अबाउट हिज फैमिली, बिकॉज जो मुस्लिम्स हैं उनके लिए ये बोला जाता है कि अगर उन्होंने कुछ गलतियाँ भी की होंगी तो अल्लाह जो है उनकी गलतियों को भी बख्शेंगे, तो वो जब मरने के बाद में भी जाएंगे और जब वो दिन होगा जजमेंट वाला दिन, उस टाइम पे उनकी सारे जो गलतियां हैं वो सब भी माफ़ कर दी जाएंगी और मतलब उनको जन्नत नसीब होगी आई गेस। तो इसीलिए वो कुछ ज़्यादा ही अपसेट हैं कि मतलब उनके पेरेंट्स को ये चांस नहीं मिल सका, तो इसीलिए वो बहुत ही ज़्यादा इमोशनल हो गए हैं इस वीडियो में। बिकॉज़ अब वो कब बिकॉज़ जो हमज़ा हैं अब वो कन्वर्ट हो चुके हैं, तो इनको पता है इस्लाम की सारी जितनी भी अच्छाइयाँ हैं उनके बारे में इन्हें पता चल गया, तो इसीलिए वो शायद यही विश कर रहे थे कि काश वो अपने पेरेंट्स को भी इस्लाम कबूल करवा पाते, इस्लाम के लिए दावा दे सकते, बट वो अब पॉसिबल नहीं है बिकॉज दे आर नो मोर। चलिए जी, आज की इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं, बाय बाय।